नागपुर में मौजूद अल्लाह के एक ऐसे वली जिनकी जिंदा करामत ये है कि जब जब आपकी मज़ार शरीफ के करीब रेलवे ट्रैक बिछाई जाती वो अपने आप निकल जाती थी, जिसे देखकर लोग हैरान व परेशान हो गए। जी हाँ, और इन वली अल्लाह की मज़ार शरीफ कहाँ है, आइए जानते हैं। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं मुदस्सिर नूरी। तो आज मैं आपको जिन वली कामिल की बारगाह की ज़ियारत करवा रहा हूँ, इनका नाम हज़रत बाबा अब्दुल्ला शाह नौशाई कादरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह है। आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह का आस्थान मुबारक नागपुर शहर के कामठी इलाके में मौजूद है। आप हज़रत बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि तआला अलैह के उस्ताद हैं। आप बड़े ही जलीलुल कद्र वली कामिल बुजुर्ग गुजरे हैं। आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह की एक करामत बड़ी मशहूर है कि आप जिस वक्त हयात थे उस वक्त अंग्रेज हुकूमत थी और अंग्रेजों ने नागपुर और कामठी स्टेशन को मिलाने के लिए रेलवे ट्रैक बिछाना शुरू किया, जहां आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह अपनी हयाती जिंदगी में आराम किया करते थे। और आज उसी जगह पर आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह की मज़ार शरीफ मौजूद है। वो लोग सुबह को रेलवे ट्रैक बिछा देते और रात को वो ट्रैक आपके जलाल से खुद ब खुद निकल जाती थी। जब अंग्रेजों ने बार बार ये मामला होते हुए देखा तो वह हैरान हो गए और समझ गए और वहाँ से रेलवे ट्रैक की जगह चेंज कर दी। सुबहान अल्लाह। नाज़रीन, अगर आप इस करामत के ताल्लुक से मजीद मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल उमर फारूक SDA पर इस वीडियो को जरूर देखें। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है कि मौला जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, अल्लाह ताला इन वली के सदक़े में सबकी तमाम दिली जायज़ नेक तमन्ना आरज़ू मुरादों को पूरी अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो नाज़रीन, कमेंट बॉक्स में एक मरतबा आमीन जरूर लिखें और इस वीडियो को लाइक करके सवाब की नियत से ज़्यादा शेयर करें।